तो फ्रेंड्स, क्या आपके पास भी इस तरह का मैसेज आया है और आप काफ़ी ज़्यादा घबरा गए हैं कि किसी ने मेरा फ़ोन हैक कर लिया है? तो फ्रेंड्स, हम आपको बता देना चाहते हैं कि किसी ने आपका फ़ोन हैक नहीं किया है। ये गवर्नमेंट के द्वारा भेजा गया मैसेज है और ये मैसेज हमारे पास इसलिए आती है क्योंकि हमारे ये अपने देश में एक सिस्टम किया जा रहा है, वायरलेस सिस्टम, जिसके द्वारा अपने देश में जब कभी किसी तरह का प्रॉब्लम होगी तो उस टाइम यह मैसेज सभी आदमी के पास जाएगा। जिस तरह का प्रॉब्लम रहेगा उस तरह का मैसेज में टाइप किया जाएगा और सभी व्यक्ति के पास एक साथ अलर्ट करने के लिए यह मैसेज जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप बिल्कुल भी मत घबराएं और ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो अपनी फैमिली के साथ जरूर शेयर करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही।